क्या इसे डाली काटना कहते हैं? नहीं, आप सही समझे, इसे पेड़ काटना कहते हैं। जिस पेड़ की करनी थी शिफ्टिंग, उस पेड़ की भी कर रहे थे कत्ल। इस पेड़ के कत्ल करते समय जब शाखा 9 की टीम घटनास्थल पर पहुंची और इस पेड़ की कटाई के परमिशन का पेपर देखा गया, जिसमें साफ लफ्ज़ों में लिखा था इस पेड़ की शिफ्टिंग के लिए परमिशन दी गई है। इसके बावजूद बिल्डर अपनी मनमानी करता दिखा और इस पेड़ को शिफ्टिंग के बजाय कटिंग कर रहा था। शाखा 9 के दखल के बाद इस पेड़ को बचाया गया, जो लगभग कट चुका था। हॉर्टिकल्चर वालों से जब बात हुई तो उन्होंने कहा इसे काटना बिल्कुल सही है। आगे इस परमिशन की पूरी तफ्तीश में लगी है शाखा 9 की टीम। एक होटल के लिए वर्षों पुराने पेड़, जिसकी उम्र कम से कम 25 वर्ष होगी, किस दबाव में दी गई होगी इस पेड़ के कत्ल की परमिशन? इन सभी की जांच में लगी है शाखा 9 की टीम। इन पर हर संभव कोशिश करेगी इन्हें कठोर सजा दिलाने की। वीडियो जर्नलिस्ट फकरुद्दीन हाशमी, शाखा 9 न्यूज़।